स्टेट न्यूज 71 में आप सभी का स्वागत है। दमा, श्वास रोग, पुरानी खांसी व पुराने नज़ले से संबंधित रोगियों के लिए एक अच्छी खबर ये है कि दिव्य ज्योति जागृत संस्थान सत्संग आश्रम नज़दीक शिव चौक बिलासपुर में 16 अक्टूबर दिन बुधवार को शरद पूर्णिमा आयुर्वेदिक शिविर का आयोजन किया जा रहा है। श्री आशुतोष महाराज चिकित्सा केंद्र द्वारा यह शिविर आयोजित किया जाएगा, जिसमें दमा, श्वास रोग, पुरानी खांसी व नज़ले के रोगियों का उपचार किया जाएगा। शरद पूर्णिमा आयुर्वेदिक शिविर शाम 8 बजे बुधवार 16 अक्टूबर से आरंभ होगा। पूरी रात्रि यह शिविर चलेगा। शिविर में रहने वाले लोगों के लिए अन्न का सेवन बिल्कुल वर्जित है। रोगी उस दिन दूध, फल या फिर चाय आदि ही ले सकते हैं। रोगी को सारी रात जागते रहना अनिवार्य रूप से होगा। रोगी अपने साथ चादर, कंबल आदि साथ लेकर आएंगे। दिव्य ज्योति जागृत संस्थान द्वारा इस शिविर हेतु एक वीडियो जारी की गई है। दिव्य ज्योति जागृति संस्थान के संपूर्ण स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य के अंतर्गत हर वर्ष शरद पूर्णिमा आयुर्वेदिक महोत्सव मनाया जाता है, जिसके अंतर्गत भारतवर्ष एवं अन्य देशों में संस्थान द्वारा वृहद कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। साथ ही आयुर्वेद विशेषज्ञों द्वारा पुराना दमा, नज़ला और खांसी के निदान हेतु शरद पूर्णिमा की रात रोगियों को खीर में आयुर्वेदिक औषधि मिलाकर खिलाई जाती है। आयुर्वेद के अनुसार इस विशेष रात्रि में औषधि को खीर में मिलाकर सेवन करने और उचित परहेज रखने से अस्थमा, नज़ला, पुरानी खांसी जैसे रोग हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं। हर वर्ष की भांति इस बार भी विशाल स्तरीय शरद पूर्णिमा महोत्सव का आयोजन 16 अक्टूबर 2024 बुधवार को किया जा रहा है। इसका लाभ उठाने के लिए आप संस्थान की इन विभिन्न शाखाओं में संपर्क कर सकते हैं। पंजाब स्थित नूर महल आश्रम, डबवाली मलकों की और मलोट में, दिल्ली के दिव्यधाम आश्रम में, बिहार के सहरसा में, राजस्थान के जयपुर और जोधपुर में, उत्तर प्रदेश के मेरठ, बरेली, अलीगढ़, गोरखपुर, प्रयागराज, लखनऊ, आगरा, गाजियाबाद और वाराणसी में, महाराष्ट्र के लातूर, नागपुर, चाकन, अमरावती और पाथर्डी में, मध्य प्रदेश के भोपाल, ग्वालियर और मंडला में, उत्तराखंड के देहरादून और पिथौरागढ़ में, तमिलनाडु के चेन्नई में, कर्नाटक के बेंगलुरु में, हरियाणा के रेवाड़ी और कुरुक्षेत्र में, असम के डिब्रूगढ़ में, गुजरात के वडोदरा में, ओडिशा के संबलपुर में। अधिक जानकारी के लिए आप दिव्य ज्योति जागृति संस्थान की वेबसाइट पर जाकर इन ब्रांच एड्रेसेस को प्राप्त कर सकते हैं, या आप आरोग्य के सोशल मीडिया पेजेस पर DM यानी डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं।